सो जाओ। वो पी क्या है, उसके बुद्धि नहीं चल रही है, वो सीधे सामने ऐसा जो बंदा। अरे चिल्लाओ मत यार, शांत हो। भाई भाई चिल्लाओ मत यार, वो खा जाएगा। सो जाएगा तो गर्दन पकड़ेगा सीधी। चौकीदार आए कि नहीं पागल वागल तो ना है यार। अबे भाई पी के वो नशे में यार, नशे में इंसान अलग ही दुनिया में होता है। वो सेव कुत्ते का मतलब समझ रहा है इस टाइम पे।